एक थे सेठ जी। खांसी लग गई उन्हें, परंतु उन्हें आदत थी खट्टा दही, खट्टी लस्सी, खट्टा अचार जैसी इस प्रकार की दूसरी वस्तुएं खाने की। जिस भी वैद्य के पास जाती वो यही कहता, या तो खट्टी वस्तुएं खाना छोड़ दो या फिर चिकित्सा के बारे में भूल जाओ। यदि खट्टी वस्तुएं खाते रहोगे तो इलाज संभव न हो पाएगा। अंत में सेठ जी एक और वैद्य जी से मिले। उन्होंने कहा, मैं चिकित्सा करता हूँ, आप जो चाहे खाते रहिए। वैद्य जी ने औषधि दी। ये सेठ जी खट्टी वस्तुएं खाते रहे। कुछ दिन के बाद वैद्य जी से मिले। बोले, वैद्य जी, खांसी बढ़ी तो नहीं परंतु कम भी नहीं हुई। वैद्य जी ने कहा, आप मेरी दवाई खाते रहिए, खट्टी चीज़ें भी खाते रहिए, इससे आपको 3 लाभ होंगे। सेठ जी ने पूछा, कौन कौन से? वैद्य जी बोले, पहला यह है कि घर में कभी चोरी न होगी, दूसरा यह है कि कुत्ता कभी न काटेगा, और तीसरा यह है कि बुढ़ापा कभी न आए। सेठ जी ने पूछा, कैसे? वैद्य जी ने उत्तर दिया, खांसी हो और खट्टी वस्तुएं खाते रहिए तो खांसी कभी अच्छी न होगी। दिन में खांसोगे और रात में भी, तब चोर कैसे आएगा? और खांस खांस कर हो जाओगे दुर्बल, लाठी के बगैर उठा ही न जाएगा, चला भी न जाएगा, हर समय हाथ में लाठी रहेगी तो कुत्ता कैसे काटेगा? और दुर्बलता से यौवन में ही मर जाओगे, तब बुढ़ापा कैसे आएगा? सेठ को तो बात समझ में आ गई, परंतु प्राय हमें समझ नहीं आती। इस चटोरी जीव के लिए हम पता नहीं क्या क्या करते हैं, किस प्रकार नाश करते हैं, और सबसे बढ़कर मानवता को खो देते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि खाना पीना बंद करके लगातार व्रत रखना आरंभ कर दें। वैसे कभी कभी व्रत रखें तो अच्छा है, इससे स्वास्थ्य ठीक रहता है, और मन भी। वैसे संयमित खाने, ऋतु अनुकूल खाने और शरीर माफिक खाने से स्वास्थ्य ठीक रहता है। आयुर्वेद तो कहता है, भूख से आधा खाओ, पेट का 1/4 भाग पानी के लिए और 1/4 भाग हवा के लिए खाली रखो।